بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا تعریف و توصیف عظمت و بزرگی کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کی نعمتیں بے شمار ہیں جس کے احسانات انگنت ہیں اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو پیدا کیا ہم کو اس زمین پر بسایا اور ہمارے ساتھ بے شمار قسم کی مخلوقات کا گہوارہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو بنایا ہے ہم انسانوں کے علاوہ بھی بہت ساری مخلوقات اللہ تعالیٰ کی ہیں جو اس زمین پر بستی ہیں پر اللہ تعالیٰ نے ان ساری مخلوقات کے مقابلے میں ہم کو بہت منفرد بنایا ہے بہت یونیک بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو بہت ساری ایسی خصوصیات سے نوازا ہے جو خصوصیات اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی کسی مخلوق کو نہیں دی ہیں ان خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو رشتوں کی سمجھ دی ہے رشتوں کا فہم دیا ہے یہ سمجھ جو ہم انسانوں کو دی گئی ہے رشتوں کی دنیا میں اور کسی جاندار کو نہیں دی گئی ہے نا بھائی ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے جیسے جیسے اس کی عمر بڑھتی ہے اس کا شعور ترقی کرتا ہے وہ رشتوں کو پہچانتا ہے اس کی تھوڑی عمر بڑھتی ہے وہ اپنی ماں کو پہچانتا ہے اپنے باپ کو پہچانتا ہے اور عمر بڑھتی ہے تو باپ کی طرف سے جو رشتے ہیں جن کو ہم کیا کہتے ہیں ددھیال کا رشتہ یہ میرے دادا ہیں یہ میری دادی ہیں یہ میرے چاچا ہیں یہ میری پھوپھی ہیں یہ دادا کے لڑکے ہیں یہ پھوپھیرے بھائی بہن ہیں پہچانتا ہے دوسری طرف اس کے ننیحال کے رشتے دار ہوتے ہیں نانا ہیں نانی ہیں خالہ ہیں ماموں ہیں خلیرے بھائی بہن ہیں ماموزاد بھائی بہن ہیں ان رشتوں کو کیا کہا جاتا ہے رحیم رحیم کا رشتہ خاندان کا رشتہ وہ رشتہ جس کا تعلق ہمارے نسب سے ہے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ انسان کی خصوصیت ہے اللہ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَصَبًا وَسِحْرًا اللہ تعالیٰ نے پانی سے انسان کو پیدا کیا اور اس کو نسب والا بنایا ایک طرف ہمارے خاندانی ددھیال اور ننیحال کے رشتے جن کو رحیم کا رشتہ کہا جاتا ہے وَسِحْرًا اور اللہ تعالیٰ نے سسرال والا بنایا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سسرال کو بھی ایک نعمت قرار دیا ہے
अपना एहसान जताया अल्लाह ताला ने कि ससुराल भी अल्लाह ताला की नेमत है, तो हमारे कुंवारे जो भाई हैं, जो बहनें, वो समझे कि अल्लाह ताला की एक नेमत है जिससे आप अभी तक महरूम हैं, और वो क्या है? ससुराल की नेमत। अल्लाह ने बतौर एहसान याद दिलाया कि अल्लाह ताला ने तुमको ससुराल वाला बनाया है। आदमी शादी करता है, उसकी बीवी है, अल्लाह की नेमत है, बल्कि नेमतों में बहुत बड़ी नेमत है। सास ससुर अल्लाह ताला की नेमत है, ससुराल साले अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला बतौर नेमत उसका जिक्र किया है। अल्लाह ताला ने ये खसूसियत जो रिश्तों को समझने की हमको दी है, जानवरों को नहीं दी ना। जानवर सबसे ज्यादा क्या है? जानवर यह है, ज्यादा से ज्यादा जब तक मोहताज होता है अपनी माँ को पहचानता है, ज्यादा से ज्यादा बाज जानवर अपने बाप को पहचानते, मोहताजगी खत्म होती तो भूल जाते हैं। पर अल्लाह ने हमको रिश्तों की समझ दी है, तो क्योंकि रिश्तों की यह समझ हमारी खसूसियत है, तो अल्लाह ताला ने इसको जमा करके रखने, बांध करके रखने, जोड़ करके रखने का बहुत सख्ती से हुक्म दिया है। इस्लाम की बुनियादी तरजीहात, बेसिक अहकाम जो इस्लाम की प्रायोरिटीज है, अगर इस्लाम की टॉप 10 अहकाम जमा किए जाए तो उसमें से एक हुक्म लाजिमन क्या होगा? रिश्तों को जोड़ो। बल्कि आप देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल आगाज में जब अपनी दावत का आगाज किया, तो जाहिर सी बात है दावत के आगाज में उन्हीं चीजों को मौजू बनाया जो बहुत बेसिक थे, बहुत बुनियादी थे। अल्लाह के नबी के एक सहाबी हैं, हजरत अम्र इब्ने अबसा रजी अल्लाह ताला अन, बिल्कुल इब्तिदा में इस्लाम कबूल करने वाले, बल्कि वो कहते हैं एक जमाना ऐसा था सिर्फ 4 लोगों ने इस्लाम की कबूल किया था, मैं पूरे दीन का 1/4 था, 4 ही लोग थे उसमें से एक मैं भी था। अम्र इब्ने अबसा कहते हैं उन्होंने जमाने जाहिलियत में ही बुतपरस्ती को छोड़ दिया था, जब उनको पता चला मदीना में कोई नबी आया है और वो बुतपरस्ती से रोकता है, तो वो गए अल्लाह के नबी से मिले, पर वो नसरानी नहीं थे, यहूदी नहीं थे, उनको नबूवत क्या होती है ये नहीं पता था। अल्लाह के नबी से मिले, अल्लाह के नबी से पूछा मा अंत, क्या है आप, क्या है आप? अल्लाह ने फरमाया अना नबीयुन, मैं नबी हूं। अम्र इब्ने अबसा को पता नहीं था नबी किसको कहते हैं, पूछा वमा नबीयुन, ये नबी क्या होता है? अल्लाह ने फरमाया अरसलनी अल्लाह, अल्लाह ने अपना पैगाम देकर के मुझको भेजा है, अल्लाह ने एक मैसेज देकर के मुझको भेजा है। हजरत अम्र इब्ने अबसा ने पूछा व बीमा अरसल, जरा मुझे भी बताइए अल्लाह ने क्या पैगाम देकर के भेजा है, क्या मैसेज है अल्लाह का? सिर्फ 2 बातें अल्लाह के नबी ने बताई, सिर्फ 2 बातें फरमाया बेसेलतिल अरहाम व कसरिल औसान। अल्लाह ने 2 पैगाम मुझको देकर के भेजा है, बेसेलतिल अरहाम, रिश्तों को जोड़ो, व कसरिल औसान, और बुतों को तोड़ो। बस 2 काम अल्लाह ताला ने देकर के भेजे। आप सोचिए, रिश्ता जोड़ना दीन का इतना बुनियादी पैगाम था, बिल्कुल आगाज में, अभी नमाज रोजे हज जकात के अहकाम नहीं नाजिल हुए, अभी निकाह तलाक के अहकाम नहीं नाजिल हुए, बिल्कुल आगाज में सिर्फ 2 काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताए गए कि आपसे करवाने, पहला क्या? रिश्तों को जोड़ो और बुतों को तोड़ो। अल्लाह के नबी के एक सहाबी ने अल्लाह के नबी से पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल आमाल अहब्बु इलल्लाह, अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब अमल कौन सा है? अल्लाह ने फरमाया अल ईमान बिल्लाह, अल्लाह पे ईमान लाना। पूछा अल्लाह के नबी ईमान के बाद सबसे अहम तरीन अमल कौन सा है? अल्लाह ने फरमाया सीलतुर रहीम, खानदानी रिश्तों को जोड़ना। ईमान के बाद सबसे महबूब नेकी क्या है? रिश्तों को जोड़ना, जो रहीम के खानदान के रिश्ते हैं। फरमाया उसके बाद कहा भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना। पूछा वा अय्युल आमाली अबगदु इलल्लाह, अल्लाह के रसूल आमाल में अल्लाह का सबसे नापसंदीदा, सबसे बुरा अमल कौन सा है? फरमाया अल इशराकु बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क करना। पूछा अल्लाह के नबी शिर्क के बाद सबसे बुरा अमल कौन सा है, सबसे नापसंदीदा अमल शिर्क के बाद अल्लाह के नजदीक कौन सा है? अल्लाह ने फरमाया कतईयत रहीम, रिश्तों को तोड़ना। अल्लाह शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह क्या बताया गया? रिश्तों को तोड़ना। और हम लोग, हम रिश्तों को तोड़ना शिर्क के बाद बहुत बड़ा गुनाह समझना तो बहुत दूर की बात, हम सिरे से रिश्ता तोड़ने को गुनाह ही नहीं समझते, हम सिरे से रिश्ते तोड़ने को गुनाह ही नहीं समझते।
बल्कि बाज मर्तबा बहुत कारनामा बहुत बड़ा समझते हैं कि हम रिश्तों को तोड़ देते हैं, है ना। आपको हमारे इसी मुआशरे में ऐसे अफराद भी मिलेंगे जो कहेंगे मेरा सगा भाई है, 10 साल हो गया उसकी दहलीज में कदम भी नहीं रखा है, फख्र से बयान करेंगे, ये कोई नेकी की बात है। बोलेंगे मेरा सगा चचा है, सामने से गुजर जाता है, सलाम नहीं करता मैं, 10 साल हो गए, फख्र से बयान करेंगे, ये कोई नेकी है। हाँ, हम रिश्ता तोड़ने को गुनाह ही नहीं समझते, इसीलिए तुले बैठे होते हैं रिश्ता तोड़ने के लिए, मौके की तलाश में होते हैं कि कोई मौका मिले बातचीत बंद कर दें, कोई मौका मिले झगड़ा कर लें। और सबसे ज्यादा मौके कहां मिलते हैं? सबसे ज्यादा मौके मिलते हैं निकाह के वक्त, शादियों में। हाँ, कोई शादी आपके इल्म में ऐसी है हमारे मुआशरे की, शादी हो गई और 2-4 रिश्तेदार नाराज ना हुए हो? हाँ, जैसे लाजिम है कि अक्द होता है निकाह का, जैसे लाजिम है कि वलीमा होना चाहिए, वैसे ही अब लाजिम हो गया है कि हर शादी में 2-4 रिश्तेदार जरूर नाराज होते हैं। हाँ, शादी आदमी करना शुरू करता है उसको सबसे बड़ा टेंशन होता है शादी में रिश्तेदारों को खुश करना, मेंढक तोलने जैसा काम हो गया है, एक को पकड़ो दूसरा छटक जाता है। हाँ, ऐसा रिश्ता तोड़ने पर फख्र है। एक रिश्तेदार बोलता है फलाना अगर तुम्हारी शादी में आया मैं नहीं आऊंगा, उसको बुलाया तो मैं नहीं आऊंगा, उसको दावत दी तो मेरी दावत कैंसिल, आदमी क्या करे। हाँ, एक एक मरहले में रिश्तेदार नाराज, कार्ड क्यों नहीं भिजवाया, व्हाट्सअप कर दिया, हम इतने गए गुजरे, व्हाट्सअप वाले कार्ड पर शादी में आ जाए। हाँ, कार्ड आ गया तो कार्ड इन्हें भेज दिया, खुद नहीं लेकर गया है, लेने के लिए नहीं आए, निकाह हो रहा था हम पीछे बैठे हुए थे, आगे नहीं बुलाया हमको, दूल्हे के साथ खाना नहीं खिलाया। बोटियों में रिश्ते टूटते, बोटियों पे। हाँ, बोटियों में रिश्ते टूटते, कैसी बोटी दे दी थी, इसमें तो गोशी नहीं था, हड्डियां थी, पकड़ा दी हमको। हाँ, बोटियों में रिश्ते टूट रहे, अल्लाह रहम करे, इसको गुनाह ही नहीं समझते। अल्लाह के नबी ने बताया शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह रिश्ता तोड़ना है। रिश्ता जोड़ना अल्लाह के नबी की सुन्नत है। रिश्ता जोड़ने का मतलब क्या होता है पहले यह समझ लें। अल्लाह के नबी ने फरमाया लैसल वासिल बिल मुकाफी, बदला देने वाला रिश्ता जोड़ने वाला नहीं है, बदला देने वाला रिश्ता जोड़ने वाला नहीं है। मतलब बॉस, हमारे यहां रिश्तेदारी निभाने का तकाजा क्या समझा जाता है, फला मेरे रिश्तेदार है वो मेरे घर पे आते हैं, मैं उसके घर पे जाऊंगा, उसने मुझको दावत दी थी मैं उसको दावत दूंगा, एक आदमी की दावत दी थी एक आदमी की दावत दूंगा, सपरिया बुलाया था पूरी फैमिली को तो सपरिया बुलाऊंगा, पूरी फैमिली को बुलाऊंगा। हाँ, शादी में आप क्या तो नहीं पता, हमारे यहां तो शादी में बाकायदा डायरी लेकर के बैठते हैं ना, लिफाफे में जितना आया था उसकी शादी में उतना ही देना है, ईद उल अजहा में जिसके घर से गोश्त आया था उसी के घर पे गोश्त पहुंचाना है, ये रिश्ता निभाना नहीं है। अल्लाह के नबी ने फरमाया लैसल वासिल बिल मुकाफी, बदला देने वाला रिश्ता निभाने वाला नहीं है, मेरे साथ जो अच्छाई कर रहा है मैं उसके साथ अच्छाई कर लूं, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अल्लाह के नबी ने फरमाया वलाकिनल वासिल अल्लज़ी इज़ा क़ुतियत रहिमहु व तलाहा, वासिल रिश्ता निभाने वाला वो है जिसका रिश्तेदार उससे रिश्ता तोड़ रहा है और वो रिश्ता जोड़ ले जाए, सामने वाला तोड़ रहा, उसने मुझे नहीं बुलाया था मैं उसको बुलाऊंगा, वो मेरे घर पे नहीं आता मैं उसके घर पे जाऊंगा, वो मुझे गाली देता है मैं उसको दुआ दूंगा, वो मेरे घर तोहफे नहीं लेके आता मैं उसको तोहफे भिजवाऊंगा, ये रिश्ता निभाना है। पैसा ऐसी बात है, ये आसान काम तो नहीं है ना, जो आपसे तोड़ रहा हो उसको जोड़ना आसान काम तो नहीं है, गाली देने वाले को गाली दे देना आसान काम है, उसके लिए बहुत ज्यादा ताकत की जरूरत नहीं है, पर गाली देने वाले को दुआ देने के लिए बहुत ताकत चाहिए, गाली देने वाले को दुआ देने के लिए अंदर बहुत ताकत चाहिए। आपका एक रिश्तेदार 10 साल से आपके घर में नहीं आया है, आपसे सलाम नहीं करता, वल्लाही आप बड़ा से बड़ा काम कर सकते हैं, चैलेंज है, चैलेंज है, आप उसको सलाम नहीं कर सकते, उसके घर पे नहीं जा सकते, आसान काम तो नहीं है। रिश्ता निभाना आसान काम नहीं है, बुराई का जवाब अच्छाई से दे देना आसान काम नहीं है, लेकिन अगर यह आसान काम होता तो इस पर जन्नत की बशारत क्यों होती? जन्नत की बशारत इसीलिए है ना कि यह बहुत मुश्किल है, मेरा रिश्तेदार मेरे पीठ पीछे मेरी गीबत करता है, चुगली करता है, 4 लोगों में मुझको बदनाम करता है। अल्लाह ने फरमाया अफजलुस्सदका अला ज़िर्रहिमिल काशिफ, अल्लाह ने फरमाया सबसे अफजल सदका
यह है कि तुम्हारे एक रिश्तेदार है, उसके दिल में तुम्हारे लिए नफरत है, तुमको बताए तुम्हारी बुराइयां करता है, तुम पर तोहमत लगाता है, तुम्हारा दुश्मन है। अल्लाह के नबी ने फरमाया इसको सदका दो, ये सबसे अफजल सदका है। कितनी बड़ी बात है, यह आसान काम नहीं है। अल्लाह ने क्या फरमाया, ला तस्तवील हसनतु वल सय्या इदफा बिल्लती ही अहसन, अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकते। तो कोई तुम्हारे साथ बुराई कर रहा है उसके साथ अच्छाई करो। तुम्हारा रिश्तेदार मुंह मोड़ करके बैठा हुआ है, सलाम नहीं करता, तुम आगे बढ़ करके सलाम करो। वो तुम्हारे घर पे नहीं आता, तुम उसके घर पे जाओ। वो तुम्हारी दावत नहीं लेता, तुम दावत लो उसको। वो तुमको तोहफे नहीं देता, तुम तोहफे दो। बुराई का जवाब अच्छाई से दो। जब ऐसा करोगे तो क्या होगा, ऐसा करोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फईदल्लजी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुन हमीम, ऐसा करोगे जो तो तुम्हारा गहरा दुश्मन है तुम्हारा करीबी दोस्त बन जाएगा। लेकिन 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 अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आगे वमा युलक्काहा इल्लल्लज़ीना सबरू, ये काम हर कोई नहीं कर सकता, ये हर किसी के बस की बात नहीं है। ये काम वो कर सकता है जो सब्र करने वाला है। वमा युलक्काहा इल्ला दू हद्दिन अज़ीम, और ये काम वही कर सकता है जिसका नसीब बहुत बड़ा है, जिसका नसीबा बहुत बड़ा, बहुत किस्मत वाले ये काम कर सकते हैं। आप हैं किस्मत वाले, हैं कि नहीं है? इंशाअल्लाह ताला इस कॉन्फ्रेंस का ये पैगाम आप अपने साथ लेकर के जाएंगे। ये कॉन्फ्रेंस खत्म होगी तो इंशाअल्लाह ताला आपका वो रिश्तेदार जिससे आपकी बातचीत बंद है, आप फोन लगा करके उससे माफी मांग लेंगे, करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा किया है, थोड़ा सा ईगो कुर्बान करना पड़ता है, थोड़ी सी अना को कुचलना पड़ता है, थोड़ा सा तकब्बुर को ठेस पहुंचती है। लेकिन वल्लाही अगर अपनी अना कुर्बान करके जन्नत मिल जाए तो क्या ये सस्ता सौदा नहीं है? थोड़ी सी अना को ठेस पहुंचेगी, थोड़ा सा हम झुक जाएंगे अगर अल्लाह ताला के लिए। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, मन तवादा लिल्लाह रफअहु अल्लाह, जो अल्लाह ताला के लिए झुकता है अल्लाह ताला उसको बुलंद कर देता है। माफ कर दो भाई, तुम्हारी गलती नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो झगड़ा खत्म करने के लिए जो झगड़ा खत्म कर दे, गरचे हक उसका था लेकिन वो छोड़ दे, झगड़ा खत्म होने के लिए अपना भी हक छोड़ दे, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह मैं उसके लिए जन्नत में एक घर की बशारत करता हूं, मैं गारंटी लेता हूं इंशाअल्लाह जन्नत में घर मिलेगा, है ना? तो इंशाअल्लाह यहां से फारिग होते ही जो यहां के रहने वाले अपने रिश्तेदार के घर पे जाएंगे, सलाम दुआ करके माफी तलाफी करके रिश्ते को वापस जोड़ लेंगे, है ना इंशाअल्लाह। अच्छा, बहुत सारे लोगों के जहन में बात आ रही होगी, नहीं मेरे रिश्तेदार बड़े खतरनाक हैं, उन्होंने मेरे साथ बड़ी दुश्मनी की है, ये इतना मेरे रिश्तेदार नॉर्मल रिश्तेदारों की तरह नहीं है। आप बताइए दुश्मनी का क्या इतना बड़ा मियार हो सकता है आपके रिश्तेदार का? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन, हजरत अबू बकर की बेटी कौन है, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन। हजरत आयशा के साथ एक हादसा पेश आया था ना, वाकई इफ्क, कुछ मुनाफिकीन ने हजरत आयशा पर झूठा इल्जाम लगाया, तोहमत लगा दी और इतना प्रोपेगेंडा किया कि बाज मुसलमान भी उन मुनाफिकीन के बहकावों में आ गए और हजरत आयशा पर तोहमत लगाने वालों के साथ शामिल हो गए। वो सहाबा जो हजरत आयशा पर तोहमत लगाने वालों के साथ शामिल हो गए थे उनमें से एक सहाबी थे हजरत मिस्ताह बिन उसासा। मिस्ताह बिन उसासा हजरत अबू बकर के रिश्तेदार थे। मिस्ताह बिन उसासा की नानी हजरत अबू बकर की खाला थी, खाला जात बहन के बेटे थे मिस्ताह बिन उसासा। ना सिर्फ ये कि खाला जात बहन के बेटे थे, हजरत मिस्ताह के घर का खर्चा हजरत अबू बकर संभालते थे। जब हजरत मिस्ताह भी इल्जाम लगाने वालों में शामिल हो गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीना भर परेशान रहे, फिर अल्लाह ने बरात की आयतें नाजिल कर दी। अब हजरत अबू बकर का गुस्सा था कि मेरा रिश्तेदार और मेरे दुश्मनों के साथ मेरी बेटी पर इल्जाम लगाने वालों के साथ शरीक हो गया। कहा आज से मिस्ताह का खर्चा पानी बंद, अब इनके घर पर राशन नहीं रहेगा, मेरे घर से मैं इन पर खर्च नहीं करूंगा, ये इसने मेरी बेटी पर इल्जाम लगाने वालों का साथ दिया है। अल्लाह ने कुरान मजीद में आयतें नाजिल फरमा दी, फरमाया वला यातली उलुल फजल मिनकुम मसा, अल्लाह ने जिनको अपने फजल और कुशादगी से नवाजा है वो कसम न खाए कि हम अपने रिश्तेदारों को और मिस्कीनों को और मुहाजिरों को कुछ नहीं देंगे।
فليعفو وليصفحو نظر انداز کرو, معاف کر دو. اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے؟ حضرت ابوبکر رونے لگے, کہ اللہ کے نبی میں چاہتا ہوں اللہ مجھے معاف کر دے, میں نے مصطفیٰ کو معاف کر دیا, آج سے دوبارہ اس کا راشن اور خرچہ جاری میرے گھر سے. میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں, کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ آپ کو معاف کر دے؟ اگر آپ چاہتے ہیں اللہ آپ کو معاف کر دے, اپنے رشتہ داروں کو معاف کر دو, چھوڑ دو, نظر انداز کرو ان کی غلطیوں کو, نظر انداز کرو ان کو, ہنس کر کے گلے لگا لو اپنے. اللہ کے بندوں, یہ رشتہ جوڑ کر کے رکھنا نبی کی سنت ہے. کتنی بڑی سنت ہے, اللہ کے نبی کے کردار کی کتنی بڑی خصوصیت تھی. اندازہ لگائیے, اللہ کے نبی جب وحی آئی ہے گھبرائے ہوئے پریشان ہو کر کے حضرت خدیجہ کے پاس آتے ہیں. حضرت خدیجہ سے کہتے ہیں مجھے چادر اڑاؤ, مجھے چادر اڑاؤ, مجھے ڈر ہے مجھے کچھ ہو نہ جائے, کہیں مجھے کچھ ہو نہ جائے. حضرت عائشہ, حضرت خدیجہ اللہ کے نبی کی پیاری بیوی, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ سے بہتر کوئی جانتا ہوگا؟ 25 سال کی لمبی رفاقت ہے, 15 سال کی جب وہی نزول ہوا, لمبی رفاقت ہے, اپنے شوہر کو پہچانتی ہیں. تسلی دیتی ہیں حضرت خدیجہ, کہتی نہیں آپ بہت نیک انسان ہیں, اللہ آپ کو ضائع نہیں ہونے دے گا, اللہ آپ کو برباد نہیں ہونے دے گا, آپ بہت نیک انسان ہیں. پھر اللہ کے نبی کی کچھ نیکیاں گناتی ہیں کہ یہ نیکیاں آپ کرتے ہیں, یہ آپ کی اچھائیاں ہیں, اس لیے اللہ آپ کو ضائع نہیں ہونے دے گا. سب سے بڑی خصوصیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ کی نظر میں کیا تھی جو سب سے پہلے کہا؟ کہا انک لتصل الرحم, کہ اے میرے شوہر نامدار آپ تو رشتہ جوڑنے والے ہیں, رشتوں کو جوڑ کر کے رکھتے ہیں, اللہ آپ کو ضائع نہیں ہونے دے گا. اور بھی خصوصیات گنائی, آپ سچ بولتے ہیں, آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں, آپ بے سہاروں کا سہارا بنتے ہیں, بہت ساری خصوصیات اللہ کے نبی کی ان کی نظر میں تھی. پر سب سے بڑی خصوصیت, سب سے بڑی نیکی اللہ کے نبی کے حضرت خدیجہ کی نظر میں کیا تھی؟ کہ آپ رشتوں کو جوڑتے ہیں. اللہ جو اللہ کے نبی کو گالیاں دے رہے ہیں, آپ پر تہمتیں لگا رہے ہیں, قریش کے وہ لوگ جو اللہ کے نبی کے راستے میں کانٹے بچھا رہے ہیں, ہے تو رشتہ داری نا, ہے تو رشتہ داری. اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے دن تو میں تمہارے کوئی کام نہیں آ سکتا, ولکن ان نبیکم رحیمن سابلھا ببلالھا, لیکن تم میری رشتہ دار ہو, مجھے گالیاں دیتے ہو, مجھ پر تہمتیں لگاتے ہو, مجھ کو مجنوں کہتے ہو, مجھ کو پاگل کہتے ہو, کچھ بھی کہہ لو, ہو تو میرے رشتہ دار, میں رشتہ نہیں توڑوں گا, رشتہ نبھانے کے جو تقاضے ہیں وہ میں نبھاتے رہوں گا. یہ مشرکین سے اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں, ہم سے اپنے مسلمان بھائی سے رشتہ نہیں نبھتا. ایک بھائی دوسرے بھائی سے ناراض ہے, گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ اپنے رشتے درست نہیں ہے, اللہ کے نبی مشرکوں سے جھٹلانے والوں سے کہنے کہ میں تم سے اپنا رشتہ نبھاؤں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ نبھانے کی ہائٹ دیکھیے کتنی اعلیٰ ہے. ایک واقعہ میں بتاتا ہوں, اللہ کے نبی اپنے صحابہ سے کہتے ستفتحون مصر, انقریب تم مصر فتح کر لو گے, انقریب تم مصر فتح کر لو گے. مصر کہاں ہے؟ ایجپٹ ہے نا. ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیات ہے, اللہ کے نبی کی زندگی میں مصر فتح نہیں ہوا, پر اللہ کے نبی نے پیشین گوئی فرما دی انقریب ایک دور ایسا آئے گا میری وفات کے بعد مصر فتح ہو جائے گا, تمہارے ہاتھوں میں آ جائے گا. فرمایا جب مصر فتح کر لینا تو مصر کے لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِنَّ لِي بِهِمْ رَحِيمًا وَدِمَّا وَإِنْ فَائِوَ عَلِكَ, جس میں فرمایا فَإِنَّ لِي بِهِمْ رَحِيمًا وَسِحْرًا, کیونکہ میرا ان کے ساتھ خاندانی رشتہ بھی ہے اور سسرال کا بھی رشتہ ہے. مصر والے ہمارے خاندان کے بھی ہیں اور ہمارے سسرال کے بھی ہیں, تو مصر والوں کے ساتھ ظلم نہیں کرنا, زیادتی نہیں کرنا, اچھا سلوک کرنا, کیونکہ وہ ہمارے رشتہ دار ہیں, ہمارے خاندان کے. اب بھائی مصر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رشتہ ہو سکتا ہے؟ ہاں مصر کا بیشتر حصہ افریقہ میں, اللہ کے نبی عرب میں پیدا ہوئے, ہزاروں سینکڑوں میل کا فاصلہ ہے مصر سے سعودی عرب کا, مدینہ کا, مکہ کا. مصر والوں کی زبان الگ, تہذیب الگ, کرنسی الگ, سب کچھ الگ. مصر سے اللہ کے نبی کی کیا رشتہ داری ہے؟ کون سا خاندانی رشتہ تھا؟ آپ میں سے کسی کو پتہ ہے؟ ہاں مصر کی زبان الگ, قبطی خاندان, ان کا کلچر الگ, ان کی دینار درہم الگ. اللہ کے نبی نے فرمایا مصر سے ہمارا خاندانی رشتہ ہے. کیا رشتہ ہے؟ جب آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب پڑھتے ہیں, اللہ کے نبی کے نسب میں نبی کون تھا؟
हजरत इस्माइल, है ना। हजरत इस्माइल के वालिद कौन है? इब्राहिम। हजरत इब्राहिम की पहली बीवी कौन है? सारा। सारा को लेकर के हजरत इब्राहिम इराक से निकले, सही मुस्लिम की तफसीली रिवायत है, मिस्र में आए। मिस्र में आए, मिस्र में उस जमाने का जो फिरौन था, हजरत सारा पर उसकी नीयत खराब हो गई, उनकी इज्जत लूटनी चाहिए, अल्लाह ने उनके हाथ से करामत दिखाई, हजरत सारा बच गई। फिरौन डर गया, हजरत सारा को समझा ये जादूगर है, तो छुड़ाने के लिए अपने आप को अपने ही खानदान की एक लड़की दे दी, ये लड़की लो और यहां से भागो, मेरी जान छोड़ो। हजरत सारा वो लड़की लेकर के हजरत इब्राहिम के पास आई और उस लड़की से जो फिरौन के खानदान की थी मिस्र की, हजरत इब्राहिम की शादी करा दी। कौन है वो लड़की? कौन है वो लड़की? हाजर। हजरत इब्राहिम की दूसरी बीवी कौन है? हाजर। हाजर को लेकर हजरत इब्राहिम कहां गए? मक्का में गए। वहां उनसे एक बच्चा हुआ हजरत हाजर से, कौन? इस्माइल। इस्माइल और हाजर को अल्लाह के हजरत इब्राहिम ने कहां छोड़ दिया? मक्का में छोड़ दिया। हजरत इस्माइल की नस्ल मक्का में चली, तकरीबन मुअर्रिखीन ने अंदाजा लगाया 60 नस्लों के बाद, हजरत इब्राहिम की 60 नस्लों के बाद कौन पैदा हुए? अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, अल्लाह के नबी सल्लम पैदा हुए। 60 नस्लों के पीछे अगर जाए तो हजरत इस्माइल अल्लाह के नबी सल्लम के दादा और उनकी वालिदा अल्लाह के नबी सल्लम की दादी हैं। अल्लाह के नबी 60 नस्लों के पीछे का रिश्ता भूले नहीं है, 60 नस्लों के पीछे का रिश्ता है, अल्लाह के नबी भूले नहीं। कहा देखो हमारे 60 नस्लों के पीछे जो हमारी दादी थी हजरत इस्माइल की वालिदा, क्योंकि वो मिस्र की थी तो मिस्र वाले हमारे रिश्तेदार हैं, इनके साथ अच्छा सलूक करना, इनके साथ रिश्ता जोड़ करके रखना। और फरमाया रहमा सहरा, और हमारे ससुराल के भी रिश्तेदार है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के नबी जो उम्मुल वलद थी मारिया कित्तिया, जिनसे इब्राहिम हुए थे, वो कहां की थी? वो भी मिस्र की थी, वो भी मिस्र की थी। हाँ, अल्लाह के नबी 60 नस्ल का पुराना रिश्ता भी निभा रहे। हाँ, हम अपने भाई से उसने सुलूक नहीं कर सकते, एक घर में रहते हुए भाई भाई से लड़ रहा है, बाप बेटे से लड़ रहा है, बेटा बाप से लड़ रहा है, माँ बेटी से नाराज है, अपनी सगी बहन को विरासत में हिस्सा देने को तैयार नहीं। अल्लाह के नबी 60 नस्लों का पुराना रिश्ता नहीं भूले हुए। हम उस नबी की उम्मती है, हा? अगर उस नबी की उम्मती है तो नबी के उम्मती होने का असर हमारे किरदार में, हमारे मामलात में दिखना चाहिए। हा? कि अगर अल्लाह के नबी की उम्मती है तो अल्लाह के नबी सल्लम की तरह रिश्ता निभाने वाले बनो। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, वल्लाही हमारे यहाँ दीनदारी का एक तस्वुर अजीब सा हो गया है, आदमी नमाज पढ़ रहा है, रोजा रख रहा है, हर साल उमरा करने के लिए जाता है, लेकिन बहन के घर पे नहीं जाता, बातचीत बंद है, भाई से ताल्लुकात तोड़ के रखे हुए, फूफी खाला भांजी मामी कितने सारे रिश्तेदार हैं, उनसे कोई ताल्लुक नहीं तोड़ा, सबसे बातचीत बंद करके रखी है। कभी कभी हमारी नेकियां अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती क्योंकि हमारे रिश्तेदार से ताल्लुकात खराब है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, हर जुमा के दिन, हर जुमे रात के दिन और जुमा की रात में तो रजुल आमाल, अल्लाह ताला के हमारे अमल पहुंचाए जाते हैं, पेश किए जाते हैं। जो भी हफ्ते भर में हम नेकियां करते हैं उनकी फाइल बनती है और जुमा के दिन या जुमा की रात में या जुमा के दिन में वो आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते। अल्लाह के बिनी फरमाया, फला युक्बल अमल कातिल, रिश्ता तोड़ने वाले का अमल अल्लाह के यहां से रिजेक्ट हो जाता है, अल्लाह कबूल ही नहीं करता। कितनी खतरनाक बात है, आपने पूरा हफ्ता नमाज पढ़ी, रोजे रखे, तिलावतें की, जिक्र अस्कार किए, पर अल्लाह के यहां आपके आमाल रिजेक्ट हो गए क्योंकि आपके अपने रिश्तेदार से ताल्लुकात खराब है, क्योंकि आपकी बहन से आपके बातचीत बंद है, आपके भाई से आपकी बातचीत बंद है, आपके आमाल अल्लाह की बारगाह में रिजेक्ट हो गए। इसलिए अल्लाह के बंदो, अपने रिश्तेदारों को पहली बात तो पहचानो। हम शहर में रहने वालों का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम यह है कि हम में से बहुत सारे लोग यूपी से, बिहार से, बंगाल से, हिंदुस्तान के अलग अलग इलाकों से, हमारे बाप दादा हिजरत करके शहरों में आके आबाद हो गए। आपके अहमदाबाद में, हमारे मुंबई में कई नस्लों से लोग आबाद हैं, एक नस्ल दो नस्ल गुजर चुकी। आदमी जब गांव से अपना हिजरत करके आता है तो गांव के रिश्तों से ताल्लुकात तोड़ लेता है, किसी का भाई, किसी की बहन, किसी के चाचा, किसी की खाला, किसी के मामू, उसके खलेरे रिश्तेदार, कजिन गांव में मौजूद है, पूछो तो पता चल जाए 40 साल हो गया गांव नहीं गए।
बच्चे पैदा हुए उनको अपने खानदान का ही नहीं पता, अपने खानदान अपने बच्चों को मुतारफ कराओ अपने खानदान से, उनकी जड़ मत काटो। अल्लाह ने फरमाया ताल्लमु मिन अंसाबिकुम मा तसिलूना बिही अरहामकुम, अपने नसब को सीखो ताकि अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक करो। मुझे बहुत ताज्जुब होता है, मैं मुंबई में कब्रिस्तान में बाज मर्तबा देखता हूँ आदमी 60 साल 70 साल उम्र गुजार के मरता है, उसके जनाजे में 15-20 लोग भी शरीक होने वाले नहीं होते, क्योंकि शहर में आ गया था, किसी से ताल्लुक नहीं बनाया, पड़ोसियों से भी ताल्लुक नहीं था, मर जाता है 15-20 लोग उसके जनाजे में उसके लिए मगफिरत की दुआ करने वाले नहीं होते। इसलिए अपने रिश्तेदारों से ताल्लुकात बना करके रखो, उन पर माल खर्च करो, रिश्तेदारों में माल खर्च करो, अल्लाह ताला माल खर्च करने से बरकत देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसको अपनी उम्र में इजाफा कराना हो, पसंद हो उसको कि उसकी उम्र में इजाफा हो और उसके माल में बरकत हो, वो रिश्ता निभाए। आखिरी में कुछ बातें मैं कहूंगा, वो चीजें जिनसे हमारे रिश्ते टूटते हैं, भाई सबसे खतरनाक चीज जो रिश्तों खराब करने वाली वो हमारी जबान है। जबान को काबू में कर लो, जबान कहीं से इस्तेमाल करो। बेशतर रिश्ते टूटने की वजह क्या होती है, जबान। आदमी जबान पर काबू नहीं कर पाता, बाज मरतबा अखलाक का बहुत अच्छा होता है लेकिन मुंह उसका उसके काबू में नहीं रहता, ऐसी बातें बोल देता है कि जख्म बन जाते हैं दिलों के अंदर। अच्छा सुलूक करने के बावजूद सिर्फ जबान की वजह से रिश्तेदारों को नाराज कर लेता है। जबान का इस्तेमाल बहुत एहतियात से करो, मीठी बात बोलो भाई अपने रिश्तेदारों से, प्यार भरी बातें बोलो। जबान बड़ी खतरनाक चीज है, हमारे यहाँ बहुत सारे लोग होते हैं ना बदजबान होते हैं और अपनी बदजबानी को वो साफ गोई का नाम देते हैं, बोलते हैं मैं तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हूं, मैं क्योंकि साफ साफ बोल देता हूं इसलिए लोगों को बुरा लग जाता है। वो स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होते, वो साफ गो नहीं होते, वो बदजबान होते, उनको बात करने की तमीज नहीं होती है। हाँ, उनको बात करने की तमीज नहीं होती और जब बुरी बात बोलते हैं लोग नाराज होते हैं, तो बोलते हैं मैं तो हक बोल देता हूं इसलिए लोग नाराज हो जाते हैं। तो भाई क्यों स्ट्रेट फॉरवर्ड हो? अगर तुम्हारे स्ट्रेट फॉरवर्ड होने की वजह से, तुम्हारी साफ गोई की वजह से लोग नाराज होते तो साफ साफ मत बोलो ना। बाज मरतबा बात सही होती है लेकिन बोलने का अंदाज भी सही होना जरूरी होता है। फिरौन ने हजरत मूसा से पूछा वमा बालु कुरूनिल उला, कि जो पुरानी कौम के लोग हमारे बाप दादा गुजर गए उनका क्या होगा? फिरौन को लगा अभी मूसा बोलेंगे सब जहन्नम में गए, तो मैं अपने दरबारियों को बोलूंगा देखो तुम्हारे बाप दादा को जहन्नम ही बोल रहे हैं, एक इमोशनल ब्लैकमेल करूंगा। तो पूछा फमा बालु कुरूनिल उला, पुराने लोग जो गुजर गए उनका बताओ क्या हुआ? तुम कहते हो हम गुमराह हैं, इस हालत में मर गए तो जहन्नम में जाएंगे, तो हमारे बाप दादों का क्या हुआ? हजरत मूसा ने स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब नहीं दिया कि सब जहन्नम में गए, क्या फरमाया? इल्मुहा इंदा रब्बी फी किताब ला यज़िल्लु रब्बी वला यंसा, उनका इल्म मेरे रब के पास किताब में है, मेरा रब ना भूलता है ना गलती करता है। झूठ बात कही हजरत मूसा ने, बात सही कही ना पर बात इस अंदाज में दी, दुरुस्त अंदाज में कही दी। तो भाई रिश्ता निभाने के लिए डिप्लोमेसी आना बहुत जरूरी है। हाँ, डिप्लोमेसी सीखो, रिश्तों रिश्ता बनाने के लिए डिप्लोमेटिक अंदाज में बात करना पड़ता है। नहीं सीख सकते तो उन लोगों से सीखो जिनकी दो बीवियां होती हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा डिप्लोमेसी सिखाने का तरीका दो शादियां, आदमी समझ जाता है कैसे बात करनी है। हाँ, तो जबान को संभाल करके इस्तेमाल करो। दूसरी बात, मुआशरे में ऐसे अफराद होते हैं ना जिनका पसंदीदा मशगला होता है लोगों को लड़ाना। जैसे पुराने जमाने में कुछ लोगों की हॉबी होती थी ना, बकरों को लड़ाते थे, मुर्गों को लड़ाते थे, ऐसे हमारे दौर में कुछ लोग कैसे जिनको इंसानों को लड़ाने में मजा आता है। एक भाई की बात वहां जाकर के उसके खिलाफ बोलेंगे, उसकी बात आकर के यहाँ किसके खिलाफ बोलेंगे, दोनों को लड़ा देंगे, इनको इसमें मजा आता है, ये चुगलखोर लोग हैं, इनसे बचाओ अपने घरों को, ऐसे लोगों को अपने घर में मत आने दो। खासतौर पर ऐसी औरतें, कुछ औरतें ऐसी होती है ना हर मोहल्ले के अंदर होती हैं, गूगल होती हैं, गूगल। हाँ, उनका पहला काम होता है डेटा जमा करना, मोहल्ले के हर घर में जाएंगी, यहाँ का डेटा जमा, यहाँ से डेटा कलेक्ट किया, यहाँ से डेटा कलेक्ट किया, हर घर का डेटा कलेक्ट करके रखती हैं। इसकी बेटी ऐसी, उसका बेटा ऐसा है, ये इसकी बीवी से इसका झगड़ा चल रहा है, उसका फला से चक्कर चल रहा है, सारे मोहल्ले का डेटा उनके पास होता है। आप बस गूगल की तरह एक क्लिक करो, खट से पूरा डेटा बाहर, हाँ सारा डेटा बाहर। ये औरतें, इनको लड़ाने में बड़ा मजा आता है। अल्लाह ने फरमाया बदतरीन लोग वो हैं जिनके दो चेहरे होते हैं, याती हाउलाई भी वजी वो याती हाउलाई भी वजी, इसके पास एक अलग चेहरा लेके आएंगे, उसके पास एक अलग चेहरा लेके आएंगे, दोनों को लड़ा देंगे। इनसे बचो, हाँ इनसे बचो, इनको अपने घरों में मत आने दो, ये जो लड़ाने वाले लोग हैं। तुम्हारे भाई के बारे में तुमसे कोई कुछ आकर के कहता है,
उसकी बात पर यकीन करने के बजाय डायरेक्ट जाके अपने भाई से पूछो। हमारा जमाना, हमारा दौर, हमारे दौर के लोग ऐसे, हमारे दौर के लोग ऐसे, आप कोई बात बोलते आपकी बात सच्ची होती है, उसको घुमा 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 करके सामने वाले तक पहुंचाते, बात का माना बदल देते। ऐसे लोगों से बचो। झूठ बोलते, भाई हमारी शरीयत ने तो सुलह कराने के लिए झूठ बोलने की इजाजत दी है ना। अल्लाह के नबी ने फरमाया सुलह कराने वाला झूठा नहीं है। यानी दो भाइयों में अगर झगड़ा है, आप दोनों में सुलह कराने के लिए बोल दें एक भाई को जाकर के, भाई तू क्यों नाराज है, तेरा भाई तो बोलता है मैं अपने भाई से मिलना चाहता हूं, बड़ी मोहब्बत करता हूं, झूठ बोल दें आप जाके। दूसरे भाई से जाके बोले यार तू अपने भाई से नाराज है, तेरा भाई तो तुझसे मिलना चाहता है, वो तो तेरी बड़ी तारीफें करता है, कहता है मैं तो अपने भाई से बात करना चाहता हूं, झूठ बोल करके सुलह करा दो। अल्लाह के नबी ने फरमाया सुलह कराने वाला झूठ बोलने वाला नहीं है। हमारी शरीयत ने सुलह कराने के लिए झूठ बोलने की इजाजत दी है, पर हमारे लोग लड़ाने के लिए झूठ बोलते। हमारी शरीयत ने सुलह कराने के लिए झूठ बोलने की इजाजत दी है, हमारे लोग लड़ाने के लिए झूठ बोलते हैं। ऐसे लोगों से बचें। आखिरी बात, ये हसद नहीं करें। रिश्तों को, रिश्तों में जहर घोलने वाली बड़ी खतरनाक चीज होती है हसद। बहुत सारे लोग अपने भाई से नाराज हैं, क्यों, मेरा कारोबार, उसका कारोबार मेरे कारोबार से बड़ा हो गया। अपनी बहन से नाराज है, उसको मुझसे अच्छा दामाद मिल गया, उसका शौहर मेरे शौहर से अच्छा, उसके पास माल मेरे माल से ज्यादा, उसका कारोबार मेरे कारोबार से बड़ा। इस दौर में तो बेशतर लोग अपने गम से ज्यादा दूसरों की खुशियों से तकलीफ में मुब्तला है। आदमी को अपना गम इतना परेशान नहीं करता जितना दूसरे की नेमतें परेशान करती हैं, बल्कि एक आदमी काफिर को तरक्की करता हुआ देख के बर्दाश्त कर लेता है, अपना भाई तरक्की करे बर्दाश्त नहीं। यहां से रिश्तों में जहर घुलता है। एक लाइन में मैं इसका इलाज बताता हूं। अल्लाह के राजी होने पर ईमान है ना, बस काफी है। अल्लाह के राजी होने पर ईमान है तो अगर अल्लाह ने मेरे भाई की किस्मत में मुझसे ज्यादा लिखा है, मैं अल्लाह के फैसले से राजी हूं। अगर मेरी किस्मत से ज्यादा उसकी किस्मत में माल रखा है, अगर मेरी बहन का हुस्न मेरी हुस्न से ज्यादा रखा है, अगर मेरे भाई को लोग दामाद पर हसद करते हैं। मैंने अपने यहां इलाकों में बाज जगहों पर देखा, किसी लड़की को अच्छा लड़का मिल गया, लोग ये बर्दाश्त नहीं करते फला घर को अच्छा दामाद कैसे मिल गया, जाकर के चढ़ा करके आ जाते हैं उस लड़की के खिलाफ झूठ बोल करके। भाई किस्मतें अल्लाह ने लिखी हैं। अगर किसी को मुझसे ज्यादा नेमत अल्लाह ताला ने दी है, मेरा काम यह है कि मैं अल्लाह के फैसले से राजी रहूं। इसी तरह से तहकीक करिए, कोई बात आप तक के पहुंच रही है अपने भाई के बारे में, आप तहकीक करिए, गुफ्तगू का मिजाज बनाइए, सुनी सुनाई बातों पर एतमाद करके अपने भाई से बातचीत बंद मत कर दीजिए। और आखिरी बात यह है कि जो बात मैंने शुरू में कही थी कि सब्र करिए, बर्दाश्त करिए, कॉम्प्रोमाइज करना सीखिए। किसी भी रिश्ते में 100% परफेक्शन नहीं होता है। मेरा भाई है, मेरी बहन है, किसी का शौहर है, किसी की बीवी है, किसी की सास है, किसी की बहू है, इतनी उम्मीदें वाबस्ता मत करिए कि मायूस हो जाए, है ना। बाज मरतबा रिश्ते खराब होने की वजह क्या होती है, हम उम्मीदें बहुत वाबस्ता कर लेते हैं, फिर सामने वाला हमारी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरता तो हम नाराज हो जाते हैं। भाई आपकी शादी हुई, खवातीन से मैं मुखातब हूँ, शादी हुई, सास आई, आप अगर सास को ये सोचेंगे कि वो अम्मा की तरह बन जाए तो नहीं होगा कभी भी। सास सास रहेगी, वो माँ नहीं बन सकती, सिवाय इसके कि अल्लाह किसी पर रहम फरमा दे। अब सास से माओ जैसी उम्मीदें वाबस्ता कर लेंगे तो नाराजगी होगी। सास है, जैसे दुनिया की सांसें होती हैं ये भी हैं, कुछ अच्छाई होंगी कुछ बुराई होंगी, अच्छाई को कबूल करना है, बुराई को नजरअंदाज करना है। गलत मुआजना मत करिए। आप सास का मुआजना माँ से करेंगे तो मायूसी होगी। शौहर है, शौहर शौहर ही रहेगा, शौहर बाप नहीं बन जाएगा। लड़कियों की नई नई शादियां होती हैं, उनकी शिकायत होती है मेरे अब्बा तो इतना मेरा ख्याल रखते थे, इनको तो मेरी परवाह ही नहीं है। मैं एक जबान खोलती थी, अब्बा सामान ला के हाजिर करते थे, इनसे दो महीने से बोल रही हूं ये नहीं ला रहे। भाई बाप की मोहब्बत का दुनिया में कोई बदल नहीं है। शौहर कुछ भी हो जाए बाप नहीं हो पाएगा। शौहर और बाप के दरमियान कोई मुआजना नहीं है। आप सोचेंगे कि शौहर बाप जैसा बनकर के दिखा दे तो मायूसी होगी। शौहर है शौहर रहेगा। गलत मुआजना मत करिए। सास आमतौर पर हमारे यहाँ खानदानों में, रिश्तेदारों में जो सास बहू के झगड़े होते हैं ना, उसके पीछे बुनियादी सबब ये होता है। बहू चाहती है मेरी माँ की तरह सास हो जाए, नहीं होती। सास सोचती है मैं इतना अच्छे से घर संभाल रही थी, ये बहू आई इसको तो सलीका नहीं है। अपने काम का सास 50 साल 60 साल से घर संभाल रही है, उसके पास 50-60 साल का तजर्बा है घर संभालने का। वो लड़की अभी पढ़ लिख करके शादी हुई, नई नई घर में आई है, आप सोच रहे हैं कि वो आपकी तरह घर संभालना शुरू कर दे। वो बिचारी अभी उसके घर में तो काम भी नहीं कराया जाता था। मैं सोचती हैं शादी करके ससुराल में जाके काम ही करना है, घर पे ही क्या काम कराऊं इससे। वो अभी नई पढ़ लिख करके आई है,
आप उसके काम का मुआजना अपने काम से करेंगी तो मायूसी होगी। ज्यादा उम्मीदें वाबस्ता मत करिए, इससे रिश्तों में दरार पैदा होता है। ऐब जुई मत करिए, तकब्बुर वाला मत बनिए। बहरहाल अल्लाह ताला हम सबको रिश्तों को निभाने की तौफीक नसीब फरमाएं। मैं ये समझता हूँ कि आप में से 10 लोग भी अगर ये पैगाम लेकर के जा रहे हैं कि यहाँ से जब कॉन्फ्रेंस खत्म होगी आप क्या करेंगे, जिस रिश्तेदार से बातचीत बंद है फोन करके उसको सलाम करेंगे, हाँ उसके घर पे मिठाई का डब्बा भिजवाएंगे। हमारे यहाँ तो ये भी हो गया कि आप किसी रिश्तेदार से बातचीत बंद है, मिठाई देंगे तो बोलेंगे कुछ पढ़वा के भिजवाया है। हाँ, बदगुमानी का आलम यह है कि आप किसी रिश्तेदार से बातचीत बंद है उसके यहाँ मिठाई दे देंगे तो सोचेगा कुछ पढ़ करके भिजवाया है। बदगुमानियों का इतना आलम है। ये बदगुमानियां भी रिश्तों में बड़ा जहर बोलती हैं। तो बहरहाल कोई तोहफा दीजिए, माफी मांग लीजिए, अल्लाह ताला हम सबको रिश्ता निभाने की तौफीक नसीब फरमाएं, एक मिसाली इस्लामी मुआशरा कायम करने की तौफीक नसीब फरमाएं। अकुलु कौलि हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तगफिरू इन्नहू गफूरुर रहीम वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह अहसनल जज़ा।